यार ये देखो, बहुत बुरे जानवर हैं यार। चलो इन सबकी पहले पहले पिटाई करते हैं यार। ये देखो, ओ ये देखो, ये क्या है? ये तो बंदूक है यार। चलो इस सबसे बंदूक से सबसे पहले इन सबको दागते हैं यार। बहुत बढ़िया। वाह, इन सबको मारते हैं। ढिस्को ढिस्को ढिस्को। वाह बहुत बढ़िया। वाह, इसे भी मारते हैं। ये देखो, इसे भी मारते हैं। वाह, ये बहुत बुरे जानवर हैं यार। वाह, चलो इन सबको जंगल में छोड़ कर आते हैं यार। थैंक यू बंदूक, थैंक यू। वाह, ये देखो, ये कौन सा है? ये क्या है? ये देखो ट्रैक्टर है यार। ये देखो कहाँ जा रहा है? अरे रुको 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 रुको। चलो सभी जंगली जानवर को लोड करो, इसमें फटाफट लोड करो। वाह, चलो इसमें लोड कर देते हैं। वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो, जंगल में नहीं, मेरे बॉक्स के पास लेकर चलो। बहुत बढ़िया। वाह, चलो इन सबको बॉक्स में रख देते हैं। वाह बहुत बढ़िया। चलो वाह बहुत बढ़िया। ये गया हमारा ट्रैक्टर बॉक्स में। बहुत बढ़िया। और देखते, ओ ये क्या है? ये तो सुपर बाइक है यार। बहुत बढ़िया। चलो इसे भी रख लेते हैं। बहुत बढ़िया, फटाफट। बहुत बढ़िया। वाह, ये बंदूक बंदूक को भी रख लेते हैं यार। बहुत बढ़िया। वाह, ओ ये क्या है? ये क्या? ये तो बेबी है यार। बेबी क्या कर रही है? ओ देखो, बेबी डॉग के साथ खेल रही है। ये देखो। ओ नो, बेबी का झोला गिर गया। बहुत बढ़िया। चलो इसे हम सही कर देते हैं। बेबी चलो मेरे बॉक्स में चलो। बहुत बढ़िया। वाह, बेबी का झोला रख देते हैं। उसके बाद बेबी को रख देते हैं। बहुत बढ़िया। वाह, चलो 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 बेबी चलो इसमें। वाह, ये देखो डॉगी मुंडी ला रहा। चलो चलो तुम भी चलो, तुम भी चलो। वाह, ये डॉगी को रख लेते हैं। बहुत बढ़िया। ये देखो मेरा कलेक्शन बॉक्स इसी बॉक्स भरने लगा। बहुत बढ़िया। वाह, ये देखो, ओ नो, ये दो खरगोश कितने बुरे हैं यार। ये देखो मेरे मुर्गी को मार रहे हैं यार। ये देखो दोनों मुर्गियों को मार रहे हैं यार। बहुत बुरे हैं। चलो वाह वाह, चलो इन सबके पहले मिलाई करते हैं। बहुत बढ़िया। धुक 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 धुक। वाह, हटो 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 हटो। बहुत बढ़िया। चलो तुम सब चलो मेरे बॉक्स में। बहुत बढ़िया। वाह, इसे रखते हैं बॉक्स में। इस मुर्गी को भी रखते हैं बॉक्स में। वाह बहुत बढ़िया। वाह, दोनों मुर्गियों को रख लिए। एक और बचा है। बहुत बढ़िया, इसे भी हमने रख लिया। वाह बहुत बढ़िया। चलो इस बंदूक को भी रख लेते हैं। बहुत बढ़िया। और आगे देखते हैं क्या मिलता है। ओह ये क्या है? ये देखो, ये तो पेड़ है। ये देखो इस पर छोटी छोटी चिड़िया बैठी हुई हैं। वाह यार, ये देखो आपस में बातें करने। चलो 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 तुम मेरे बॉक्स में चलो। बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो। ये देखो, वाह ये क्या है? ये तो बॉक्स है यार, लेकिन ये बॉक्स खाली है यार। मेरे सारे खिलौने कहाँ गए यार? चलो देखते हैं कहाँ पर गए मेरे सारे खिलौने। वाह, चलो हम देखते हैं और सभी खिलौनों को अपने इस बॉक्स में रखते हैं यार, प्यारे से बॉक्स में। चलो बहुत बढ़िया। ओ नो, ये देखो इतने सारे जंगली जानवर। ओ ये देखो इसमें एक गाय भी है। ओ नो, ये देखो इसको मार रहा है। ये देखो, वो ये देखो ऊँट बीच में है, इसे जंगली जानवर घेरे हुए हैं। ओ नो, वो देखो उधर बाघ हिरन को मार रहा है। वाह, ये देखो ये बहुत बुरे जानवर है यार। चलो इन सबको पहले पिटाई करते हैं यार। बहुत बढ़िया।